हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मिस्टर इंडियन हैकर ने इससे पहले बनाया था एक छोटा इंजन। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह मिस्टर हैकर ने उड़ाया रियल पेट्रोल इंजन एयरप्लेन, जिसकी लागत 50,000 रुपए है। तो दोस्तों, इंडियन हैकर ने सबसे पहले जहाज के पंख को खोला और ये देखें दोस्तों, ये कुछ इंजन इस तरह का है। अब बारी आती है एयरप्लेन को उड़ाने की। तो ये देखें दोस्तों, कितनी मेहनत की है मिस्टर इंडियन हैकर ने, लेकिन इसकी लाख कोशिशों के बावजूद एयरप्लेन को वो कंट्रोल नहीं कर सके, ना उनकी टीम और ना ही मिस्टर इंडियन हैकर। लेकिन फिर भी मिस्टर इंडियन हैकर की इस कोशिश के लिए एक लाइक तो बनता है।